अस्सलाम वालेकुम। आप इस वक्त मेरी गोद में एक बच्चा देख सकते हैं। इसका नाम अदियान है। 4 साल इसकी उम्र है और इसकी वालदा जो है वो शहीद हो चुकी है, लेकिन इसके इल्म में नहीं है। इसके सामने मैं बता रहा हूँ क्योंकि इसको जो है वो उर्दू नहीं आती, ये पश्तो जानता है सिर्फ बच्चा। और वो देखें, वो सामने घर नज़र आ रहा है, ये देखें, ये सारी तामीरात टूटी हुई नज़र आ रही हैं। इस घर के अंदर जो है वो इसकी वालदा मौजूद थी और इस बच्चे को सिर्फ ये बताया जाता है, जब वो पूछता है कि मेरी मम्मा कहाँ हैं, तो इसको ये बताया जाता है कि वो हॉस्पिटल के अंदर एडमिट है। इसको पता नहीं है इस बात का। अब बताएं, इस तरह के कितने ही लोग हैं जो कि शायद हमारा इंतज़ार कर रहे हैं कि हम उनकी कुछ जो है वो दाद रसी कर सकें।